नमस्कार दोस्तों। जिस तरीके से अब जयपुर की फिजा बदल रही है और जयपुर को वैसे तो हिंदुस्तान का पेरिस कहा जाता है, पिंक सिटी कहा जाता है, गुलाबी नगरी कहा जाता है और यहाँ हेरिटेज सिटी कहलाती है, वर्ल्ड की यूनेस्को के अंदर लिस्ट में शामिल है। इतना खूबसूरत शहर है, यहाँ हेरिटेज भी है तो हाईटेक भी है। जहाँ पुरानी इमारतें, किले, महल और एक से बढ़कर एक नक्काशी है, तो यहाँ हाईटेक इमारतें, मल्टी स्टोरीज भी है। कुल मिला के देखें तो जैसा जिसका टेस्ट है वैसा जयपुर उसको लिए हाजिर है। जयपुर का ट्रेडिशनल फूड की बात हो, चाहे वो इटालियन फूड की बात हो, चाहे चाइनीज फूड की बात हो, जो चाहिए सब कुछ अवेलेबल है हिंदुस्तान के अंदर। ऐसी कोई चीज नहीं है जो जयपुर के अंदर अवेलेबल नहीं हो। अब इसी जयपुर के अंदर आप देखिए जिस तरीके से आबादी बढ़ी। अब मैं आपको एक दृश्य देखता हूं, आप जिस इलाके से होंगे शायद आपको समझ में आ जाएगा। अब अजमेर रोड पे चलिए तो दूदू तक, बगरू तक तो पूरी की पूरी एक मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स आ गई, सोसाइटीज आ चुकी है, टाउनशिप्स आ चुकी है। इसके बाद आप चलिए सांगनेर रोड पर जो जाता है कोटा की ओर, वहां भी आप देखेंगे तो चाकसू तक आबादी आबादी हो चुकी है अच्छी खासी। आगरा रोड पे आइए तो आगरा रोड पे जो आप कानोता पार करने के बाद तक बिल्कुल जगह ही नहीं है, अब इतना बसावट हो चुकी। अब आइए आप सीकर रोड पे, जो रास्ता बीकानेर चूरू सीकर की ओर जाता है, उस रोड पे आप आइए तो चोमू तक अब स्थिति कमोबेश यही है। चारों तरफ आबादी का घनत्व बढ़े जा रहा है, लगातार बढ़े जा रहा है। और अब ऐसी आबादी का घनत्व के बीच के अंदर जो मौजूदा कॉलोनियां हैं उनके अंदर संकट ये खड़ा हो गया कि वो भी उसके अंदर बेतरतीब तरीके से लोगों ने मास्टर प्लान में जो सड़क की चौड़ाई थी या सेक्टर प्लान में वो जो सड़क की चौड़ाई थी उसको भी नजरअंदाज किया और लोगों ने अपने मकान दुकान बना लिए। मुख्य सड़कें इस तरीके से हो गई जैसे किसी छोटी सी रास्ते की सड़क होती है जिसमें वाहन जा नहीं पाते और दिन भर लगभग जाम रहता है। अब आप देखिए सरकार का एक आदेश और उस आदेश के साथ ही पांचावाला पुलिया से लेकर सिरसी मोड़ तक सड़क की चौड़ाई को 160 फीट करने का फैसला कर लिया है। अभी देखें स्थिति तो कहीं 60 फुट चौड़ी है, कहीं 80 फुट चौड़ी सड़क है और बाकी के ऊपर पूरी तरीके से लोगों ने अपनी दुकान, अपने मकान, मैरिज हॉल्स, होटल्स ये सब बना ली है। तो अब यदि आप पांचावाला पुलिया से सिरसी की तरफ जा रहे हैं, बिंदायका की तरफ जा रहे हैं, तो आपको बहुत तकलीफों का सामना करना पड़ता है, जाम ही जाम दिन भर मिलता। अच्छा, फिर इस रोड पे आगे जाके बिंदायका में इंडस्ट्रियल एरिया भी है, तो बड़े बड़े ट्रक भी वहां से गुजरते हैं और आए दिन हादसे होते रहते हैं। अब हाई कोर्ट ने के आदेश हैं इस मामले में कि इस सड़क की चौड़ाई को 160 फीट का करके 13 मई तक पालना रिपोर्ट हाई कोर्ट में पेश की जाए। अब जेडीए के अंदर खलबली मची हुई है, 13 मई तक इसकी रिपोर्ट हाई कोर्ट में पेश नहीं करी तो मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। जेडीए ने अब इसके अंदर डिमार्केशन करने का काम शुरू किया है। इसका सर्वे तो लगभग हो चुका और इस पूरी 80 से 60 से 100 फुट चौड़ी करने में सड़क को लगभग 300 मकान, दुकान, मैरिज हॉल इनकी जमीनों को नुकसान होगा, जिनको एक लाइन में अंदर लेके आया जाएगा। और यह होने के बाद में 15 अप्रैल से इसमें कौन सी मकान, कौन सी दुकान, कौन सी जमीन टूटेगी इसका पॉइंट्स क्रॉस लग जाएंगे और कितनी टूटेगी उसके भी क्रॉस लग जाएंगे। लोगों से समझाइश का दौर चल रहा है। जेडीए कमिश्नर खुद अभी कुछ दिन पहले इस पूरा इलाके का दौरा करके व्यापारियों से, लोगों से बातचीत करके समझाइश के आधार पर ही उन्होंने कहा कि ये कानून के अनुसार ये तो करना ही पड़ेगा, लेकिन इसके अंदर यदि जनता सहयोग देगी तो जितना नुकसान होना है वो नुकसान नहीं होगा, अन्यथा जेडीए का जब बुलडोजर चलेगा तो नुकसान ज्यादा हो सकता है। हाईकोर्ट के आदेश के ऊपर ही खातीपुरा मोड़ से लेकर पांचावाला पुलिया तक जो सिरसी रोड जाता है उसके ऊपर लगभग 200 के करीब निर्माण को ध्वस्त किया गया है और उसकी चौड़ाई को बढ़ाकर 200 फुट करने का तो काम शुरू हुआ है और अब कब तेजी से काम चल रहा है। एक लाइन के अंदर सब मकान दुकान हो गए क्योंकि वो उसमें भी हाईकोर्ट का आदेश था। ठीक ये कहिए सिरसी मोड़ तक के अंदर जो स्थिति है उसके साथ भी यही होगा। अभी हजारों की संख्या के अंदर इस एरिया में कॉलोनी है और लाखों लोग यहाँ रहते हैं। अब सुबह शाम देखिए पूरा ट्रैफिक के अंदर बिल्कुल खुशपोश सा रहता है और लोगों को बड़ी तकलीफ का सामना करना पड़ता है। बरसात के दिनों के अंदर तो हालत जिस कदर खराब होती है आप सोच भी नहीं सकते। अब इसको देखते हुए हाईकोर्ट के आदेश पर ही सही, लेकिन अब जेडीए की
तंद्रा टूटी है तो निश्चित रूप से अब जनता को लाभ मिल सकता है। और यह सिरसी रोड अब 160 फुट चौड़ी होगी और लोगों को राहत मिलने का काम शुरू होगा। अब बने रहिए हमारे साथ, हम आपको यूं ही अपडेट देते रहेंगे। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाजत। नमस्कार।